पहले सफ़ाई थी चुकी है तो सफ़ाई तो बाद इन्हें को फिट करने पे सीडी दी सील ते चैनल दी सील फर्क आंदे केड़ी चीज़ आ सीडी दी सील 27 नंबर दी होंदी है तो चैनल दी सील 27 नंबर दी सीडी दी सील जी होंदी है 5 नंबर 5 35 9 दा ये सील दा नंबर है पिया तो हुन को फिट करने वाला दो कम ना किलो थोड़े ना 60 मरे नासे लगदी पई वैसे दिन अपना ठप्पा ही होंगे तो ठप्पा सरकन है ही कौन फिलहाल तो फिलहाल तो कहीं ये फिट करेंगे पे ये भी अगर सील सही फिट करो तो सील खराब नहीं थी ये भी फिट थी चुकी है तले ने नलाक लेने गिलासी तो पंप इनके स्प्रिंग ज़रूर चेक करने चाहिए अगर नरम हो जिसम गड्डी जंप पेज वैसी तो ये बहुत बुरा आवाज़ करेंदी है इन वास्ते को फिट करने तो पहले लाजमी को चेक करना होंगे तो लेट्स स्प्रिंग आगे काबला किया लो ये फिर थी चुके साहब तो ऑपरेशन चेक करेंगे ये बिल्कुल ठीक है एक गिलास ही थोड़ी खोल को है भाई ताइने थोड़ा गत्ता रखे थे बिल्कुल ब्रश थी जो कि ये अगेन ऑयल के पंप स्प्रिंग लाजमी चेक करने चाहिए बड़े भी छोटे भी पंप वाले स्प्रिंग ही लाजमी चेक करने चाहिए क्योंकि अगर पंप वाले स्प्रिंग खराब निकल पाए तो जिसम करी जंप ही वेंदी है तो जंप करेंदी है बहुत बुरा आवाज़ रहती है इन वास्ते इन्हों को लाजमी चेक करना चाहिए अगर जरे दूजे वड्डे स्प्रिंग इन अगर ये भी खराब हो थोड़े जंहिं तकरीबन एक वांग या दो थोड़ी तो वॾे होवन तो ये भी जंप ही बहुत आवाज़ करेंगे न कोई चेक करना चाहिए लाजमी जरे छोटे स्प्रिंग पंप वाले तो जिसम जंप पासी तले बाजी कुछ मुँह आवाज़ करे थी जरे ए स्प्रिंग इन एजेंट तो कुछ गुजारा करने पाए जैसे बाज़ बात इतने बड़े हो ना बाज़ बात तो जरे भी मिस्त्री मकैनिक गए वो तो बिल्कुल प्रेस करके भी काबला तो टाइट कर देना जिससे मैं जंप ही वैसी ना उससे मैं आवाज़ करे सी इसका साथ मोटरसाइकिल को पूरी शाख दी आवाज़ आसे बिचों इवें लगती जिम्मे काशी टुट नहीं है तो उस तो बाद इन 4 ढक्कन इन मोबाइल दे ये हिक शाख दे 4 ढक्कन इन सब तो पहले इनको पहने हैं ये रूट ठीक है
3 ये 4 एक शाख का मोबाइल बिल्कुल पूरा थी चुका है। बे शाख का मोबाइल ही पेंदे पेंदा वो में सिर्फ अपने अंदाजे ते पेंदे हैं। शाख तो अंदाजा है ये ना भाई कि देन या जरा भाई मोटरसाइकिल घर खोली पाए या जरा भाई नवा नवा सीखता वदे तो दुकान चाकी थी सी या बाजो काती में पंचर वाला निजाम होंदे तो नल थोड़ा भाई यार मैकेनिकल कर गिनो भाई यार रोजी बनी रहे यो ना किते पिया ता साढ़े तो कम 24 घंटे दा इयो है ता सारे अंदाजा पक्का पाई ना था। ਇਸ ਨੂੰ ਇੱਕ ਸਾਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਦੋ ਲੋਟਾ ਕਾਟ ਕੇ ਚੁੱਕੇ ਸੋ ਤੇ ਸਪਰਿੰਗ ਆਪਣੀ ਹੱਥ ਵੱਲ ਵੈਸੀ ਉੱਤੇ ਗਲੈਸ ਨੂੰ ਦੀ ਚੂੜੀ ਲਾ ਕੇ सट मार के टाइट करे सो शाख की बारी है। जल्दी भी वर्किंग है पे शाख की वर्किंग दिखे ने दोनों इकट्ठे वर्किंग दिखे ने तब अल्लाह तक का प्रेशर बिल्कुल ठीक है। तो ये वीडियो थैंक यू फ्रेंड मिलते हैं वीडियो अगर सारी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।